नमस्कार, क्विक इंडिया चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके मोबाइल फ़ोन पे कोई भी मैसेज आता है तो उसका साउंड नहीं बजता है, टोन या रिंगटोन नहीं बजता है और उस प्रॉब्लम को आप ठीक करना चाहते हैं तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में मैसेज ऐप को ढूंढ लेना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे फ़ोन में 2 मैसेज ऐप है। तो यहाँ पर जिस मैसेज ऐप पे आपको मैसेज आता है, आपको क्या करना है कि उस मैसेज ऐप पे थोड़ा देर उंगली दबा कर रखना है, लॉन्ग प्रेस करना है। उसके बाद ऊपर में आपको एक आई का ऑप्शन दिखेगा या इस तरह से इंटरोगेशन मार्क का ऑप्शन दिख जाएगा या आपको ऐप इन्फो लिखा मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है कि इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आपको नीचे में एक नोटिफिकेशंस का ऑप्शन दिखेगा। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अगर आपके मोबाइल फ़ोन में शो नोटिफिकेशन यहाँ से ऑफ है तो आपको क्या कर लेना है कि इसको ऑन कर लेना है। अगर आपके मोबाइल फ़ोन में ये ऑप्शन ऑफ रहेगा तो कोई भी आपके मैसेज ऐप पे मैसेज आएगा तो उसका टोन या साउंड नहीं बजेगा। अब यहाँ पर इसको ऑन करने के बाद यहाँ से ये भी चेक कर लेना है कि आपके फ़ोन में ये सारा ऑप्शन ऑन है कि नहीं। अगर ऑन नहीं है तो यहाँ से बारी बारी से सारे ऑप्शन को आपको ऑन कर लेना है। उसके बाद अब आपको क्या करना है कि यहाँ से इसको बैक करना है। बैक करने के बाद आपको अपने मोबाइल के सेटिंग्स पे आ जाना है। उसके बाद उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। उसके बाद आपके मोबाइल फ़ोन में आपको एक साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन दिखेगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद ऊपर में आपको एक रिंगटोन का ऑप्शन दिखेगा। अगर आपके फ़ोन में रिंगटोन का वॉल्यूम कम है तो आपको क्या करना है कि इसको इस तरह से बढ़ा लेना है। उसके बाद अब यहाँ पर क्या होगा कि कोई भी अब यहाँ पर मैसेज आएगा तो यहाँ पर आपका साउंड बजेगा। अब नीचे में आपको एक मैसेज रिसीव्ड का ऑप्शन दिखता है, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक मैसेज से रिलेटेड यहाँ पे सेटिंग दिया गया है, यानी कि जब भी आपके फ़ोन में जो भी मैसेज आता है तो यहाँ पर जो भी टोन सेट करना चाहते हैं सेट कर सकते हैं। चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से इसको चेंज कर सकते हैं या टोन को ऑफ़ करना चाहते हैं, साउंड को ऑफ़ करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो नीचे में देख सकते हैं कि यहाँ पर एक सिंगल सिम सेटिंग्स का ऑप्शन दिया गया है। अगर आप चाहते हैं कि आपके मोबाइल फ़ोन में 2 सिम लगा हुआ है और कोई भी टोन सेट करे चेंज करे तो दोनों सिम पे सेट हो जाए चेंज हो जाए, तो इस ऑप्शन को आपको ऑफ रखना है। अगर आप चाहते हैं कि दोनों सिम पे अलग अलग टोन सेट करे तो यहाँ से इस ऑप्शन को ऑन कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पर जो मैसेज रिसिव्ड का ऑप्शन दिख रहा है आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक प्री इंस्टॉल्ड रिंगटोन्स का ऑप्शन दिखेगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद अब आपको ऊपर में एक डू नॉट सेट रिंगटोन का ऑप्शन दिखेगा। अगर आपके मोबाइल फ़ोन में ये ऑप्शन सेलेक्ट होगा तो यहाँ पर कोई भी मैसेज ऐप पे मैसेज आएगा तो यहाँ पर टोन नहीं बजेगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपको एक डिफ़ॉल्ट रिंगटोन का ऑप्शन दिख रहा है, तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि जो अप्लाई का ऑप्शन दिख रहा है आपको इस पर क्लिक कर लेना है और उसके बाद आपको ओके कर देना है। इतना करने के बाद अब यहाँ से जो भी मैसेज आपका यहाँ पे टोन है, रिंगटोन है, साउंड है वह यहाँ से सेट हो जाएगा। अब आपको क्या करना है कि यहाँ से इसको कट करना है। कट करने के बाद अब आपके मोबाइल फ़ोन में कोई भी मैसेज आएगा या कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो यहाँ पर उसका साउंड बजेगा। तो इस तरह से अगर आपके मोबाइल फ़ोन में मैसेज ऐप का साउंड नहीं बज रहा था, टोन नहीं बज रहा था, तो उस प्रॉब्लम को आप ठीक कर सकते हैं। धन्यवाद।